Welcome to Learning Center Point. हेलो हेलो बच्चों, आप सब कैसे हैं? आज हम पढ़ेंगे कंस्ट्रक्शन व्हीकल। इसे रोड रोलर कहते हैं। रोड रोलर, हिंदी में इसे सड़क बेलन कहा जाता है। सड़क बेलन। आगे बढ़ते हैं। इसे लोडर ट्रक कहा जाता है। लोडर ट्रक, और हिंदी में हम इसे लोडर ट्रक ही कहते हैं। लोडर ट्रक। ये आप देख सकते हैं। ये कंस्ट्रक्शन में बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। लोडर ट्रक। फिर आगे बढ़ते हैं। इसे हम डंप ट्रक कहते हैं। डंप ट्रक को हिंदी में डंप ट्रक ही कहा जाता है। डंप ट्रक। ये देखिए, ये शायद रेत है, उसे वो डंप कर रहा है। इसे सीमेंट मिक्सचर कहते हैं। सीमेंट मिक्सचर, हिंदी में इसे सीमेंट मिक्सचर ट्रक या सीमेंट मिक्स करने वाली मशीन कहते हैं। सीमेंट मिक्सचर। आगे बढ़ते हैं। इसे फ्यूल ट्रक कहते हैं। फ्यूल ट्रक को हिंदी में ईंधन ट्रक कहा जाता है। फ्यूल ट्रक, ईंधन ट्रक। इसको ट्रैक्टर कहते हैं। ट्रैक्टर को हिंदी में ट्रैक्टर ही कहा जाता है। ट्रैक्टर। इसे हार्वेस्टर कहा जाता है। हार्वेस्टर को हिंदी में फसल काटने की मशीन भी कहते हैं। हार्वेस्टर, फसल काटने की मशीन। इसे कंस्ट्रक्शन क्रेन कहते हैं। कंस्ट्रक्शन क्रेन को हम हिंदी में निर्माण क्रेन भी कहते हैं। कंस्ट्रक्शन क्रेन। इसे एक्सकेवेटर कहा जाता है। एक्सकेवेटर को हिंदी में खुदाई यंत्र या खुदाई के यंत्र कहते हैं। आगे बढ़ते हैं। इसे हम डिमोलिशन क्रेन कहते हैं। डिमोलिशन क्रेन को हिंदी में विध्वंस क्रेन कहा जाता है। विध्वंस क्रेन। Thank you so much to all of you.